मॉडल है। तो इसके अंदर प्रॉब्लम ये है कि जैसे कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये कैमरामैन अगर करीब आए तो ये चेक करें, यहाँ पे सिर्फ ना ऑफ लिखा आ रहा है, ठीक है। मीटर के अंदर कोई लाइट नहीं है, कुछ नहीं है, सिर्फ ये छत की लाइटें जो है ना वो ऑन है। बाकी गाड़ी टोटली जो है वो खामोश है, कोई मूवमेंट नहीं है गाड़ी के अंदर। तो गाड़ी को मैं चेक कर चुका हूँ, गाड़ी के अंदर जो है ना वो करंट के रिलेटेड नहीं है कोई भी फॉल्ट। गाड़ी में जो फॉल्ट है वो कैन के रिलेटेड है। जैसे कि मैं अभी आपको चेक करवा देता हूँ, ये ब्रेकआउट बॉक्स हमने लगाया हुआ है, ये चेक करें, ठीक है। ये यहाँ पे ये कनेक्टर जो है हमारा OBD2, इसके अंदर हमने लगाया हुआ ब्रेकआउट बॉक्स को, ठीक है। तो ये हमारे पास वोल्टेज टेस्टर है, इसे हम आपको चेक करवाते हैं। इसमें ये चेक करें, ये जो है ना कैन लो की वायर है और ये हमारी कैन हाई की है। ये हमें ना पॉइंट मिल जाते हैं, हम आसानी से इसके ऊपर काम कर सकते हैं जो भी हमने करना हो ब्रेकआउट बॉक्स लगा के। तो ये चेक करें, यहाँ पे ये जो कैन की वायर है उसमें 12 वोल्ट आ रहे हैं, जो कि किसी हालत में नहीं आने चाहिए, ठीक है। इसी तरह अगर हम कैन हाई की बात करें तो उस